नौजवान मिशन के दौरान लड़ रहा होता है कि अचानक दुश्मन की तरफ से एक ग्रेनेड फेंका जाता है। ग्रेनेड फटते ही नौजवान जख्मी हो जाता है, जिसकी वजह से उसकी आंखों की बीनाई चली जाती है। यह नौजवान पाकिस्तान आर्मी का बहादुर सिपाही होता है। उसके साथ एक तरबियत याफ्ता कुत्ता रखा जाता है, जो उसे चलने फिरने और रास्ता पहचानने में मदद देता है। एक दिन नौजवान बाजार में घूम रहा होता है कि अचानक दो लुटेरे आते हैं और एक लड़की का पर्स छीनकर भाग जाते हैं। अचानक कुत्ता जोर जोर से भौंकने लगता है। नौजवान फौरन समझ जाता है और कुत्ते को छोड़ देता है। कुत्ता पूरी रफ्तार से उन लुटेरों के पीछे भागता है और उनमें से एक से पर्स छीनकर वापस ले आता है और वो पर्स लड़की को वापस दे देता है। ये नौजवान और उसका अक्लमंद बहादुर कुत्ता दोनों के लिए एक लाइक तो बनता है।